नमस्कार दोस्तों, मैं अमेज़न आपका अपने चैनल में फिर से स्वागत करता हूं और आज लेकर आ रहा हूं एक खास वीडियो। जो हम जा रहे हैं आज चिड़ियाघर जू, तो जो कि बच्चों का बहुत फेवरेट है। और बचपन में जब मैं छोटा था तो 15 अगस्त को 26 जनवरी को चिड़ियाघर जाता था। मुझे बहुत पसंद है चिड़ियाघर देखना और मैं अपने दोस्त का कर रहा हूँ वेट। तो दोस्तों, मेरा फ्रेंड मोहित माहौर आ चुका है। हाय फ्रेंड। तो गाइस, मैं डेविड भैया के घर आ चुका हूँ और आज का प्लान हमारा जू घूमने का है। तो डेविड भैया बताइए कैसे जाना है फिर हमको जाना है पैदल। पैदल तो कैसे तो जाते हैं। तो आज संडे, तो दोस्तों कोशिश कर रहे हैं कि आज संडे को हम फंडे बनाएं और लेके चलते हैं आप लोगों को। बने रहिए वीडियो में। और एक खास बात मैं आपको बताना भूल गया कि डेविड भैया का चैनल मोनेटाइज हो चुका है। इनका 1-2 दिन पहले हुआ है और ये यूट्यूब पर धूम मचा रहे हैं और अर्निंग इनने स्टार्ट कर दी है। तो हमारे डेविड भैया का चैनल सब्सक्राइब कर लें। मैं उनके चैनल की लिंक आपको अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से उनको फॉलो कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं सीधा चिड़ियाघर। ये देखिए, मेरे सारे फ्रेंड्स आ चुके हैं। ये यज्ञत भाई, बाकी सब लोग मेरे मोहल्ले कॉलोनी के दोस्त हैं। सब लोग आए करते एक बार। हाय फ्रेंड्स। तो आज हम जाएंगे चिड़ियाघर के अंदर, करेंगे एंजॉय, फुल हंगामा, मजे करेंगे। तो चलिए चलते सीधा अंदर। ये हमारे मोहित भाई टिकट लेते हुए। तो हमने टिकट ले लिया है और अब हम चलते हैं अंदर। इसकी शक्ल को जानी पहचानी सी लग रही है। गौर से देखो ध्यान से, ये हमारे डेविड भाई जैसे लग रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ वो भालू वहाँ पे, वो देखिए। What is your name? Daddy. और what is your name? तो देखिए, ये है जुड़वा। जो मूवी में देखा था वो तो फेक था। ये है सामने असली जुड़वा, रियल जोड़ी। ऐसे बोलते हैं मगरमच्छ के मुंह से बाहर आना। तो दोस्तों, ये देखिए, इसको बोलते हैं गैड़ा स्वामी मुत्तु स्वामी। हमारे मोहित भाई फर्स्ट टाइम ब्लॉग में आया था। मोहित भाई, कैसा लगा चिड़ियाघर घूमकर? गाइस, बहुत मजा आ रहा है। सच में बहुत फन और मस्ती है यहाँ पर। तो आप लोग भी आइए और भाई के चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लीजिए, क्योंकि
भाई बहुत मेहनत कर रहा है, सीरियसली बहुत मेहनत कर रहा है। थैंक यू। तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए चलते हैं आगे की ओर। अब हमको जाना है, ये रास्ता तो है बंद, आप CCTV कैमरे के सतत निगरानी में, तो हमको यहाँ से जाना है लेफ्ट टर्न। आगे चलते हैं। और तो ये देखिए हमारे अमृतपुरी का फेवरेट डायलॉग, चिंग चिंग चिंकारा। और चिंकारा को देखते हैं हम यहाँ पर। ये देखिए, ये रहा चिंकारा, वो देखिए सामने, बिल्कुल हिरण की तरह होता है। और ये चिंकारा। तो ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ मगरमच्छ, एलिगेटर। तो ये है अबियाल, इसको बोलते हैं घड़ियाल। ये रहा घड़ियाल पानी में। तो ये हमारे छोटे छोटे बच्चे चिड़ियाघर घूमने आए। तो कैसा लगा आपको चिड़ियाघर में घूम के? चिड़ियाघर में हमको बहुत अच्छा लगा। तो क्या नाम बताया इसका? एलिगेटर क्या बोलते हैं इसको? अरे वाह, चिल्लाओ जोर से। ओह वाह, चलो ठीक है। ये हमारे अंकल जी हैं जो अपने बच्चों को चिड़ियाघर घुमाने लेकर आए हैं। आज संडे का दिन है तो ये घुमाने लेकर आए। भांजे वगैरह हैं, भांजे। अच्छा, हाँ ये इनके भांजे हैं, ये मामा जी हैं, मामा श्री। संडे तो बच्चे बोले चलो ना। अच्छा, हाँ तो बच्चों को लेकर आए घुमाने। ठीक है, बहुत बढ़िया, घुमाइए, एंजॉय करो, चलो। तो ये पीछे वाला बैक गेट है जो बंद कर दिया है, ये अपने बिग बाज़ार के सामने ही है और इसकी एंट्री दूसरे गेट से कर दी है। चलिए चलते हैं आगे की ओर। तो हम लोगों ने इतने जानवर देख लिए हैं, अब चलते हैं स्नेक देखने, जो आपको सीधे लेगा डस। तो ये देखिए चिड़ियाघर में हमारे फ्रेंड, हमारे यूट्यूबर रोहित भाई मिल गए हैं और ये हमारे नवीन भाई। तो आज ये लोग भी चिड़ियाघर का वीडियो बनाने आए हैं। भाई संडे था आज तो काफी एंजॉय कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, संडे इज द फन डे, तो करते हैं एंजॉय। चलिए चलते हैं आगे की ओर। ये छोटी छोटी चिड़ियाँ उड़ रही हैं, चिड़िया के बच्चे सफेद सफेद पीले पीले। तो ये हमारे भैया हैं, छोटी बच्ची को, अपनी बेटी को लेकर आए चिड़ियाघर घुमाने। ये हमारा छोटा सा बच्चा, ये देखिए छोटा नन्ना मुन्ना, गुड़िया रानी, राधा रानी। अपन बना लेंगे ऐसे मछली है धनिया अपनी।
जा रहे हो इस फिसल पट्टी पे फिसलने, देख के मजा करते हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने फुल एंजॉय कर लिया है और ब्लॉग को समाप्त करने का समय आ चुका है। तो हमारे दोस्तों ने खूब एंजॉय किया, खूब मज़े किए। आज नए नए लोग जुड़े हुए हैं, अनिल भाई, हमारे नवीन भाई भी मिल गए, यज्ञात, सारे यूट्यूबर यहाँ आ चुके हैं। तो कैसा लगा दोस्तों आज घूमकर यहाँ? एकदम मस्त, मजा आ गया। और ये हमारे डेविड भाई को लगता है मज़ा नहीं आया। क्या हुआ डेविड भाई? बोर बहुत जगह है। अच्छा, आप लोगों ने तो एंजॉय किया ना। चलो तो फिर अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।